नमस्कार मेरा नाम फिरोज है मैं केटाउन का रहवासी हूँ ये जो एस के अंतर्गत जो नया झोपड़पट्टी पुनवा पुनर्वसन हुआ है वो हमारे सोसाइटी के नियर बाय हुआ है ये एज़ पर द एस रूल जो 70 परसेंट का एग्रीमेंट चाहिए जितने भी है, ओनर्स हैं वहाँ के वो किसी से कोई एग्रीमेंट लिया नहीं है हमारे जो बिल्डर है इन्होंने पी सी अधिकारी जो भ्रष्ट अधिकारी है उन लोगों के साथ साथ करके हमारे टैक्स पेयर जितने भी हमारे टैक्स पेयर है उस पर धांधली किया है उनसे उनसे कोई भी परमिशन नहीं लिया गया है जो वहाँ पे 500 से ज़्यादा लोग घोपड़पट्टी के लोग रहते थे उनको सिर्फ डेढ़ ऑन पेपर दिखा के उनको यहाँ पर परमिशन लिया गया है ना कि सिर्फ ऐसा रहे हमारे पी सी एम सी के जो अधिकारी हैं वो भी काफ़ी भ्रष्ट हैं हम लास्ट एक साल से उनके साथ वो पत्र व्यवहार कर रहे हैं बट उन्होंने अभी तक कोई इसका दखल नहीं दिया है और जो बंदे आए हैं जो रह रहे हैं वहाँ पे वो भी पत्रा शेड में रह रहे हैं उनको कोई प्रॉपर वहाँ पे रहने का इंतजाम नहीं है वहाँ पर जितने भी इलीगल काम है चाहे वो वहाँ पे तड़ी पर लोग है दारू बेचने का और ऐसे गंदे से गंदे काम वहाँ पे हो रहे हैं हमारे वहाँ के जो पुलिस आयुक्त हैं, उन्होंने भी ये बात बोला था कि वहाँ पे कोई भी गैर कानूनी काम नहीं होंगे बट अभी जाके हर एक गैर कानूनी काम वहाँ पे हो रहा है हमारी लेडीज हमारे बच्चे सोसाइटी के बाहर निकलने के लिए डर रहे हैं अभी ये सब तब हो रहा है जब हम यहाँ पे इतने टैक्स पे करके वहाँ पे रह रहे हैं एक सो कॉल्ड वेरी डेवलप्ड एरिया रावेत और किवले ये सिर्फ नाम के लिए है यहाँ पे इसको डेवलप देवल, एरिया को अंडर डेवलप करने का काम वहाँ के अधिकारी हमारे नेता और जो अपने आप को माजी और आ, भावी नगर सेवक बोल रहे हैं वो सब मिल मनोज विक्रम खानोलकर माजी नगर सेवक पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका आज मैं यहाँ संगित हो कि गे एक वर्षापास आंदोलन करत आहोत्त हे आंदोलन करत असताना आंदोलन का करतो आहे की कारण की सु सुसंस्कृत अशी जो भाग आहे त्या भागामध्ये यांनी एक पुनर्वसन करून झोपडपट्टी आणलेली ती झोपडपट्टी अक्षरशः अनाधिकृत आहे कारण की त्या जागेवर जी झोपडपट्टी यांनी वसवली आहे ही ती झोपडपट्टीची जागे अदा न्याय आणि न्यायप्रविष्ट न्या आहे कारण की त्या जागेवर ए जो मूळ मालक आहे त्याने केस टाकलेली आहे आणि ते ज्यांचे त्या मूळ मालकांमधलेच मतभेद चालू आहेत आणि त्या जागेवर दुसऱ्या मालकाने हे सांगितलं की इथे कोणी कामं करू शकणार नाही तरीसुद्धा या ठिकाणी झोपडपट्टी वसवली गेली आहे कारण की ज्या जागेवर स्टे असताना ती स्टे ज्या माणसाने घेतला त्या स्टे माणसानेसुद्धा आमच्याबरोबर आलेले तरीसुद्धा हे भ्रष्ट अधिकारी काय करतात की प्रत्येक वेळेला आम्हाला सांगितलं जातं की बाबा आम्ही हे झोपडपट्टी हटू शेवटची सहीपर्यंत आणतात की बाबा आम्ही काम थांबवतोय म्हणून आमच्यासमोर आणि दोन दिवसांनी परत काम चालू चालवतोय म्हणजे हे कुठे हेच काय रुस्त आहे कळत नाही आहे की कंतप्र परिस्थितीत हे भ्रष्टाचार करतात परंतु आम्ही या ठिकाणी या ठिकाणी सांगू इच्छितो की झोपटपट्टी पड़ हटवल्याशिवाय हो आम्ही थांबणार नाही आता तर धरणे आंदोलन करतोय परंतु पुढच्या काळात इलेक्शनच्या अगोदरपर्यंत आम्ही या अधिकाऱ्यांना ऑफिसला टाळे ठोकल्याशिवाय हो, राहणार नाही या ठिकाणी एवढी सांगू इच्छितो